Good morning, students of 6th class. Now we are going to discuss about question number 10 of the chapter 3 of exercise 3.5, playing with numbers. There have the concept of the factors and multiples, okay, and prime factorization. So student, now let's start the question number 10. What is in question number 10? In question number 10, determine if 25,110 is divisible by 45. Okay, so how to determine? Students, ये determine करने के लिए हमको ये सोचना चाहिए कि 45 जो numbers है, 45 ऐसी दो 45 की factors निकालना है, okay, जो 45 से divisible है. Obviously factors होता है तो divisible होगा ही होगा. After that आपको ये ध्यान रखना है कि ये जो 45 का दो multiples form में लिखोगी, ये दो numbers both co-prime होना चाहिए. तो students 45 9 5 is a 45 होता है. Let's take we know 45 is equals to 9 into 5. 9 and 5 both are co-prime numbers and 9 and 5 both are co-prime. ओके, को प्राइम किसको बोलते हैं? को प्राइम उसको ही बोलते हैं जिसका वन के अलावा कोई भी फैक्टर्स कॉमन नहीं है. बोथ आर कॉमन फैक्टर, कॉमन सॉरी को प्राइम नंबर्स. सो स्टूडेंट, ये दो को प्राइम नंबर्स अगर ये नंबर से डिविजिबल है तो हम बोल सकते हैं कि 45 आल्सो डिविजिबल बाय 25,110. सो now 1st we have to test at 1st 9 and 5 by divisible for it. We know that 5 से divisible होने के लिए क्या rule है and 9 से divisible होने के लिए क्या rule है. तो पहले number लिख लो. now 25,110, ओके, ये नंबर पहले 9 से एज्यूम करूंगा. ओके, 9 से एज्यूम करके हम देखेंगे कि ये 9 से डिविजिबल होने के हो रहा है कि नहीं हो रहा. तो स्टूडेंट, 9 से डिविजिबल होने के लिए क्या रूल्स है? द नंबर डिजिट ऑफ द नंबर्स, द सम ऑफ द डिजिट ऑफ द नंबर्स इफ डिविजिबल बाय 9, the number will be divisible by 9. So students, इसके अंदर जो digit है, पहले हम addition करेंगे, sum of digit. तो just ऐसे short form में लिखो sum. तो sum क्या होगा? 2 plus 5 plus 1 plus 1 plus 0 is equals to 2 plus 5 7, 7 plus 1 8, 8 plus 1 9, 9 plus 0 9. So student, ये हो गया 9. Understand? After that, 9 is divisible by 9, okay, and then you can write here 9 is divisible by 9, okay, 9 times 9, so this number is divisible by 9, so 25,110 is divisible by 9. Understand? After that, हमको क्या assume करना है students? ये 5 से divisible है कि नहीं, ये देखना है. Okay? And in 25,110
the once place digit, the last digit ऐसे भी लिख सकते हो, the last digit is zero. So student, 5 से divisible होने के लिए क्या rule होना चाहिए? 5 से divisible होने के लिए कोई भी numbers, एक तो जीरो होना चाहिए लास्ट डिजिट को, कोई भी नंबर की लास्ट डिजिट जीरो और फाइव, ये दोनों में से कोई भी एक नंबर है तो वो नंबर फाइव से डिविजिबल है. ओके, सो स्टूडेंट देखो, इन दिस नंबर द लास्ट डिजिट इज जीरो, सो वी कैन से दैट दिस नंबर इज डिविजिबल बाय फाइव. सो 25,110 इज divisible by 5. देखो स्टूडेंट, जिस नंबर 9 से डिविजिबल है एंड 5 से डिविजिबल है, वी कैन से दैट 9 एंड बोथ आर को प्राइम नंबर्स, सो वी कैन से दैट द मल्टीप्लाई करो दो नंबर 9 5 जब 45, सो 45 इज डिविजिबल बाय दिस नंबर. सो या फिर इधर लिखो दस 25,110 is divisible by 45. Understand student? तो ये number हो गया divisible by 45. अगर कोई भी numbers है, अगर वो 9 से divisible है and 5 से भी divisible है, तो वो number obviously 45 से divisible होगा, क्योंकि 9 एंड 5 जो है फैक्टर्स ऑफ 45, बोथ आर डिविजिबल बाय दिस नंबर. ओके, 45, सो 45 आल्सो डिविजिबल बाय दैट नंबर. ओके स्टूडेंट, दिस आल्सो डिविजिबल बाय 45, दिस नंबर इज आल्सो डिविजिबल बाय 45. अंडरस्टैंड स्टूडेंट्स? ओके स्टूडेंट्स, नाउ वी आर गोइंग टू द नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 11. ओके, in question number 11 there have 18 is divisible by both 2 and 3. Okay, 18 is divisible by 2 and 3. It is also divisible by 2 and 2 into 3 equals to 6. Similarly, a number is divisible by both 4 and 6. Okay, can we say that the number is also divisible by 4 into 6, 24? Okay, if not, give an example to justify your answer. So student, क्या बोल रहा है इसी question में? Question में ऐसे बोल रहा है कि कोई भी number, suppose 18 एक number है जो 2 and 3 से divisible है, तो ये 6 से भी divisible हो रहा है. ऐसा same to same, similarly 4 and 6, कोई भी number divisible by 4 and 6, लेकिन वो number divisible हो सकता है 4 into 6 की multiplication की, मतलब 4 6 है 24, 24 से भी वो नंबर डिविजिबल हो सकता है. तो हमको क्या करना चाहिए? पहले ये आंसर देखने के लिए हमको एक एग्जांपल देके जस्टिफाई करना चाहिए. ओके स्टूडेंट, सो लेट्स स्टार्ट. आंसर फर्स्ट, देयर हैव सेड दैट 18 is divisible by 2 and 3. Okay, just write here, 18 is divisible by 2 and 3, and 18 is also divisible by 2 into 3 is equal to 6. Okay, now देखो स्टूडेंट, हमने इधर तक तो क्वेश्चन में बोला हुआ है, तो इधर तक हमने लिख दिया पहले. After that, similarly, अगर ऐसी कुछ नंबर है जिस जो नंबर divisible by 4 and 6, वो नंबर 4 and 6 24 multiplication, तो 24 से उसी नंबर divisible है कि नहीं, अभी हम दिखाते हैं. सपोज मान लो एक नंबर है जो 36 है. ओके, लेट
the number is 36. हमने एज्यूम किया कि ये नंबर सपोज 36 है. ओके सपोज, क्योंकि ये हमने एक एग्जांपल देने वाला हूं जो जिस नंबर 4 एंड 6 से तो डिविजिबल है बट 24 से डिविजिबल नहीं है. तो इसीलिए हमने ऐसे एक नंबर्स ले लिया जिस नंबर की बेस करके आपको बताऊंगा कि ये नंबर जस्टिफाइड हो रहा है कि नहीं हो रहा है. ओके स्टूडेंट्स, सो 36 इज डिविजिबल बाय 4 एंड 6. वी नो दैट, क्योंकि 4 की टेबल में 36 आता है, 4 9 जा 36 और 6 6 जा 36. ओके सो वी कैन से दैट दिस नंबर 36 इज डिविजिबल बाय 4 एंड 6. नाउ वी हैव टू शो अबाउट दिस 4 एंड 6 मल्टीप्लीकेशन ऑफ 4 एंड 6 मतलब 24. 24, 36 इज डिविजिबल बाय 24 और नॉट. सो स्टूडेंट, 24 वन्स आर 24 बट 24 टूज आर, देखो नाउ देयरफॉर 4 इंटू 6 इज इक्वल टू 24 एंड 36 इज नॉट डिविजिबल बाय 24 बिकॉज 24 वन्स आर 24, 24 टूज आर 48. सो स्टूडेंट वी कैन से दैट 36 is not divisible by 24. ब्रैकेट में ऐसे भी लिख सकते हो 24 is equal to 4 into 6. ओके स्टूडेंट देखो, ये जो 36 नंबर्स हमने एज्यूम किया तो ये नंबर 4 से डिविजिबल है, 6 से डिविजिबल है बट 24 इसका मल्टीप्लीकेशन प्रोडक्ट की डिविजिबल नहीं है. तो वी कैन से दैट दिस इज जस्टिफाइड फॉर दिस एग्जांपल. सो जस्ट ब्रैकेट में या फिर नीचे लिखो जस्टिफाइड. ओके एंड ऐसे लिख सकते हो कि कैन यू से दैट द नंबर इज आल्सो डिविजिबल बाय 24. तो इसी लाइन में हमारी आंसर आ गई जी, 36 इज नॉट डिविजिबल बाय 24. सो स्टूडेंट ऐसे लिख सकते हो दिस नंबर इज नॉट ऑल्सो डिविजिबल बाय दिस नंबर. ओके तो जस्ट ऐसे जस्टिफाइड लिख दो इसी एग्जांपल के द्वारा. ओके स्टूडेंट्स, तो ये हो गया आपके टोटल आंसर, आपको ऐसे आंसर करना है. ओके एंड नेक्स्ट वी आर गोइंग टू द नेक्स्ट क्वेश्चन. ओके नेक्स्ट क्वेश्चन, व्हाट इज इन नेक्स्ट क्वेश्चन. In next question, question number 12, I am the smallest number, okay, having 4 different prime factors, okay, can you find me? Students, इधर दो condition है आपके. First line में I am the smallest number, मैं सबसे छोटा number हूँ, और having 4 different prime factors, 4 different prime factors की प्राइम फैक्टर्स है जिनमें ऐसा एक स्मॉलेस्ट नंबर हुआ. ओके स्टूडेंट्स, तो देखो एक तो आपको बोल दिया 4 डिफरेंट प्राइम नंबर्स, प्राइम फैक्टर्स एंड स्मॉलेस्ट नंबर. जो नंबर फॉर्म आएगा वो नंबर सबसे स्मॉलेस्ट होगा. कब? तब होगा जब 4 डिफरेंट प्राइम फैक्टर्स आर स्मॉलेस्ट. अंडरस्टैंड? सो स्टूडेंट, 4 प्राइम डिफरेंट प्राइम नंबर क्या क्या हो सकता है? यस, फर्स्ट से काउंट करो असेंडिंग, मतलब पहले फ्रॉम द बिगिनिंग ऑफ द काउंटिंग यू हैव टू टेक इन फ्रॉम दोज प्राइम नंबर्स फ्रॉम द फर्स्ट 4 प्राइम नंबर यू हैव टू टेक. ओके 4 प्राइम नंबर फ्रॉम द बिगिनिंग ऑफ द काउंटिंग. अंडरस्टैंड? देखो 4 प्राइम नंबर्स आप अगर काउंटिंग 1 से स्टार्ट करोगे, 1 के बाद में 2 इज द प्राइम नंबर, 3 इज द प्राइम नंबर, 5 इज द प्राइम नंबर एंड 7 इज द प्राइम नंबर. देखो अगर आप ज्यादा बड़ा प्राइम नंबर लोगे ये स्मॉलेस्ट नहीं रहेगा स्टूडेंट्स.
ये एक कंडीशन है जो क्वेश्चन में आपको बोला गया है। ओके, अगर आप बड़ा मतलब प्राइम नंबर लोगे, प्राइम नंबर जो फैक्टर्स की एज ए फैक्टर्स लोगे, अगर ये अगर लोगे आपकी प्रोडक्ट मतलब आपके जो नंबर्स है वो बड़ा हो जाएगा, जो स्मॉलेस्ट नहीं रहेगा, तो आपको उसी नंबर लेना है जो स्मॉलेस्ट है। अंडरस्टैंड? तो देखो फर्स्ट हम ले लेते हैं, आई एम द स्मॉलेस्ट नंबर, तो कैसा होना चाहिए? स्मॉलेस्ट। तो ये कंडीशन लिख लो, वी हैव आई एम द स्मॉलेस्ट नंबर, आई एम द स्मॉलेस्ट नंबर। ओके, ये फर्स्ट कंडीशन है। सेकेंड कंडीशन, हैव फोर डिफरेंट प्राइम फैक्टर्स। ओके सो स्टूडेंट, फोर डिफरेंट प्राइम फैक्टर्स क्या क्या लेना चाहिए हमें? आपको पहले बताया कि हमको छोटा से स्टार्ट करना है, अगर हम बड़ा ले लेंगे तो ये स्मॉलेस्ट कंडीशन नहीं रहेगा, तो हमको कहां से सोचना चाहिए? फ्रॉम द बिगिनिंग ऑफ द काउंटिंग। ओके, एंड वी हैव टू टेक ओनली प्राइम नंबर्स फ्रॉम एंड डिफरेंट डिफरेंट प्राइम नंबर। अगर आप एक बार टू ले लोगे तो सेकेंड टाइम आप टू नहीं ले सकते, फोर प्राइम नंबर आर डिफरेंट। ओके सो स्टूडेंट, नाउ टू थ्री फाइव एंड सेवन आर द स्मॉलेस्ट आर द प्राइम नंबर डिफरेंट। यस, यू हैव टू एड हियर डिफरेंट प्राइम नंबर। ओके, अंडरस्टैंड? ये डिफरेंट प्राइम नंबर है, तो हमको क्या फाइंड करना है? यही फाइंड करना है कि उस नंबर क्या है, जिस नंबर की बारे में हमने बात कर रहा हूं, तो वो नंबर है क्या। तो देखो, उस नंबर को फाइंड करने के लिए हमको फोर डिफरेंट प्राइम नंबर की मल्टीप्लीकेशन करना पड़ेगा। सो 2 × 3 × 5 × 7 इज इक्वल्स टू 210। अंडरस्टैंड स्टूडेंट, ये आ गया 210। सो नंबर इज 210। देखो हमने क्यों 2, 3, 5 और 7 लिया, क्योंकि 2, 3, 5 और 7 प्राइम नंबर्स अगर लोगे तो इसका सबसे स्मॉलेस्ट नंबर आएगा। ओके, अगर आप इधर चेंज कर दोगे, सपोज इधर 11 ले लोगे, तो ये स्मॉलेस्ट नहीं रहेगा, इसका मल्टीप्लीकेशन की जो प्रोडक्ट है, प्रोडक्ट की वैल्यू ज़्यादा हो जाएगी। सो स्टूडेंट, हमको फर्स्ट से ही कर लेना है, इसीलिए हमने ऐसे ही लिया, टू पहले, उसके बाद 3 और 5 और 7, एंड बोथ ऑल आर डिफरेंट प्राइम नंबर्स। अंडरस्टैंड? सो स्टूडेंट, वी कैन से दैट द नंबर दस आई एम 210। अंडरस्टैंड स्टूडेंट्स, आई एम 210। ओके क्लियर स्टूडेंट्स, आई थिंक ऑल आर अंडरस्टैंड इन दिस एक्सरसाइज। टेक केयर, बाय बाय।